कि हमेशा बुराई की हार होती है, बुराई की। ओ, इसका मतलब आप दोनों बिग बॉस हारने वाले हो। शर्म कीजिए कुनिका जी, शर्म कीजिए, शर्म। मुझे कोई शर्म नहीं। अरे कुनिका जी शर्म बेच के तो बिग बॉस में आई है। अच्छा। भाई ये बसीर बिग बॉस में क्या बवासीर कर रहा है। पड़ेगा, टाइम नहीं है, भूख लग रही है। भूख लग रही है तो खाना खा ले। मालती कहती को गोद में उठा के खाना खिलाएंगी। भाई ये तानिया बिग बॉस का कंटेस्टेंट है या अमाल मलिक की नौकरानी। अबे मुझे क्या पता।